मोटा भाभी, आप कुछ बना रही हैं? गोपी भाभी तो नाश्ता बना चुकी हैं। जानती हूँ बेटी, जिगर के पापा को चिला खाने का बहुत मन है, बस वही बना रही हूँ। जी। मोटा भाभी, राशि यानी गोपी वो कहाँ है? मैं जब से रसोड़े में आई हूँ तब से तो मैंने गोपी को नहीं देखा, और राशि शायद फ्रेश हो गई। जो काम आप कर रही है वो राशि को करना चाहिए। राशि कहीं दिखाई नहीं दे रही है। रसोड़े में राशि के बदले मोटा भाभी काम कर रही है। राशि, मैं तो मंदिर में ही थी, आप लोग ही मुझे छोड़ के चले आए।